इस वीडियो को आप गौर से देखिए। अगर आपके घर में किसी को खांसी आती है, धुआंधार खांसी आती है, तो खांसी को जड़ से मिटाने के लिए इस नंबर पे इस डॉक्टर से संपर्क करें। आओ डॉक्टर साहब, देखो दादा हमारे कितना बुरा खासत है। देखो डॉक्टर साहब, दादा हमारे कितना बुरा खासत है। ऐसा कोनो गोली दे दो कि इनका खसियत दूर हो जाए। रुक जा, दीत है खत्म, बाय बाय, टाटा। बड़ा धुआंधार खासत रहा। यार बड़ा धुआंधार डॉक्टर रहा हो।